हेलो गॉड्स ट्विन फैमिली में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। आप सभी को भक्ति, शक्ति और मुक्ति की प्राप्ति हो। डियर ट्विंस ऑफ गॉड, यदि स्वप्न में आप कमल का फूल देखते हैं तो इसका मेन मीनिंग ये है कि आप एक ऐसे व्यक्ति हो जो अपने जीवन को अपने बनाए हुए सिद्धांतों पे जीते हो, और आपने अपने जीवन के सिद्धांत भी यूं ही मन मुताबिक नहीं बनाए हैं, बल्कि आपने अपने जीवन के सिद्धांत आध्यात्मिक चिंतन व व्यावहारिक जीवन के अनुभवों के आधार पर बनाए हैं। क्योंकि हमेशा आपकी रुचि आध्यात्मिक किताबें पढ़ना, कथाएं सुनना, आध्यात्मिक बातें करना व आध्यात्मिक रहस्यों को खोजते रहने में रही है। इसीलिए आप अपनी जीवन यात्रा में सही सिद्धांतों का चुनाव कर पाए हैं और आपने अपने सिद्धांतों का चयन आध्यात्म से किया है। इसीलिए आप पे दूसरों की बातों का प्रभाव नहीं पड़ता। आप वही करते और कहते हैं जो आपको सही लगता है, क्योंकि आप जानते हैं कि आप ईश्वर के सिद्धांतों को फॉलो कर रहे हैं। इसलिए आप दुनिया के मायावी बहकावे में नहीं आते हैं। यदि दूसरे आपकी बातों, आपके सिद्धांतों से प्रभावित नहीं होते हैं तो आपको इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप बस इस बात का ध्यान रखते हैं कि आध्यात्मिक मार्गदर्शन में आपको जो सिद्धांत मिले हैं वो लोगों के कलुषित विचारों के प्रभाव में आकर दूषित ना हो जाएं। अतः आप अपने सिद्धांतों और विचारों के प्रति बेहद सजग रहते हैं। साथ ही स्वप्न में यदि कमल सफेद रंग का दिखा है तो यह इस बात का संकेत है कि आप आध्यात्मिक राह पर और आगे बढ़ने वाले हैं। आपको अद्भुत आध्यात्मिक अनुभव होने वाले हैं। अतः आपकी सात्विकता, मन की निश्चल भावना ईश्वर को बहुत भा रही है। इसलिए वो एक एक करके आपका हर कदम अपनी ओर खींचते जा रहे हैं। आप इसी राह पर शिद्दत से चलते रहें तो आपको ईश्वर की वो भक्ति प्राप्त होगी जिससे आप ईश्वर को पा सकेंगे। इसके अलावा यदि आपको लाल रंग का कमल दिखा है तो ये संकेत है इस बात का कि आपके जीवन में समृद्धि, सुरक्षा, उत्साह और साहस आने वाला है। आप किसी भी सांसारिक समस्या, आर्थिक, दुर्बल स्वास्थ्य या पारिवारिक समस्या से जूझ रहे हों और इस दौरान आपको स्वप्न में लाल रंग का कमल दिखा है तो इस कमल ने आपको संकेत दिया है कि आपकी वर्तमान मुश्किल परिस्थितियां खत्म हो रही हैं। अतः आपके जीवन में वो अनुकूल परिस्थितियां आ रही हैं जो आपके सांसारिक जीवन को सुखद व सफल बनाएंगी। जय श्री कृष्ण।